तो दोस्तों आज हम लोग पढ़ेंगे आई नो वाई द केज बर्ड सिंग्स बाय माया एंजेलो। तो इस पोएम में एक्चुअली है बर्ड्स के थ्रू हमें बताया गया है वाइट्स अमेरिकन और अफ्रीकन के बीच कि क्या उन लोग के बीच में डिफरेंस होता था, डिस्क्रिमिनेशन होता था। एक फ्री बर्ड और एक केज्ड बर्ड्स। फ्री बर्ड हमारे यहाँ पे वाइट्स अमेरिकन है और केज्ड हमारे अफ्रीकन है। सो लेट्स स्टार्ट द पोएम। पोएम में शुरू करने से पहले कुछ बातें आपको ध्यान रखनी होंगी। पोएम में 6 स्टैंजास है और सारे स्टैंजास में कैपिटल लेटर से ही शुरू होते हैं। इस पोएम में कोई भी पंचुएशन मार्क नहीं है और इस पोएम का कोई भी डेफिनेट राइम स्कीम नहीं है। शुरू करते हैं। A free bird leaps on the back of the wind and floats downstream till the current ends and dips his wing in the orange sun rays and dares to claim the sky। तो यहाँ पे जो फ्री बर्ड है वो वाइट्स है। leaps यानी jumps on the back of the wind and floats downstream till the current ends। downstream यानी direction and dips his wing in the orange sun rays and dares to claim the sky। तो यहाँ पे पोएम कहना चाह रहे हैं फ्री बर्ड के बारे में बात, जो पीपल फ्री है वो कहीं भी अपनी मर्जी से कहीं भी जा सकते हैं, आ सकते हैं। वो ऑरेंज सन रेज की तरह है एकदम। वो अपने डिप्स कर सकते हैं ऑरेंज सन रेज में, सूरज की रोशनी देख सकते हैं। और पर्सन जो फ्री है वो कहीं भी जा सकते हैं इस दुनिया में, कहीं भी उनको कोई रोकने टोकने वाला नहीं है। जो सिर्फ फ्री है वही, जो पर्सन फ्री है वही डेयर कर सकता है टू क्लेम द स्कीम द स्काई, टू क्लेम द स्काई। फ्रीडम नोज नो लिमिट। अब नेक्स्ट आंसर है but a bird that stalks down his narrow cage can seldom see through his bars of rage। His wings are clipped and his feet are tied and so he opens his throat to sing। अब यहाँ पे केज बर्ड्स के बारे में बात की जा रही है। आपने देखा ही होगा पिंजरा जिसमें पक्षियों को रखते हैं। यहाँ पे सामने आप देख सकते हैं एक पिंजरा है। तो यहाँ पे कहना चाह रहे हैं जो केज बर्ड है वो सिर्फ, वो बाहर की दुनिया नहीं देख सकती। वो सिर्फ अपना जो केज है, जो केज है उसमें रखी है, जिसमें उसको रखा गया है, वो सिर्फ उस बार्स को देख सकती है। उसके पंख बंधे हुए हैं, उसके पैर बंधे हुए हैं, वो उड़ नहीं सकती है, वो सिर्फ गा सकती है। इसलिए वो गाना चाह रही है, वो गा रही है। जो बर्ड है वो कहीं जा नहीं सकती, उड़ नहीं सकती है, इसलिए वो अपना थ्रोट को ओपन करती है और वो गाना गाने लगती है। तो ये जो यहाँ पे बताया जा रहा है, ये माया एंजेलो भी जो है, माया एंजेलो अपने लाइफ के बारे में बता रही है कि वो किस तरह से फेस की थी। इट रिमाइंड्स अस ऑफ द पोएट्स ओन लाइफ इन विच शी फेस सो मच बट केप्ट सिंगिंग पोएम्स। सो नेक्स्ट स्टैंजा पे चलते हैं। द केज बर्ड सिंग्स विद अ fearful trill of things unknown but longer for still, and his tune is heard on the distant hill, for the caged bird sings of freedom। तो यहाँ पे जो केज बर्ड्स है वो सिंग कर, गाना गाती है बट विद अ fearful ट्रिल। ट्रिल यानी अनस्टेडी। ऑफ थिंग्स अननोन बट लॉन्गर फॉर स्टिल। ऑफ थिंग्स अननोन, फ्रीडम का कोई पता नहीं है बट तब भी वो गा रही है। एंड हिज ट्यून इज हर्ड ऑन द डिस्टेंसेस, उसका जो गाना है वो बहुत दूर तक सुनाई दे रहा है। फॉर द केज बर्ड सिंग्स ऑफ फ्रीडम, क्योंकि वो फ्रीडम के लिए गा रही है, वो दूर तक सुनाई दे रहा है, वो फ्रीडम के लिए गा रही है। और बट फियरफुल ट्रिल में गा रही है, फियरफुली गा रही है, क्योंकि वहाँ पे फ्रीडम नहीं है। तो मोस्ट ऑफ द थिंग्स फ्रॉम द आउटर वर्ल्ड उसको पता नहीं है कैसा दिखती है दुनिया, बाहर की दुनिया कैसी है, क्योंकि वो केज में है, वो अननोन है इस बात से। जो सॉन्ग है वो ट्रैवल करता है वो प्लेस टू प्लेस। तो जब वो गा रही है तो वो ट्रैवल कर रहा है हर जगह, प्लेस टू प्लेस। सो सॉन्ग ऑफ द केज बर्ड कि हर जगह डिस्टेंस हिल्स तक वो सुनाई दे रहा है। कि जो यहाँ पे मतलब है कि वो क्लेम कर रही है फ्रीडम के लिए थ्रू अ पोएट्री एंड आर नोन इन डिस्टेंट प्लेसेस टू। वो क्लेम कर रही है यहाँ पे, वो गा गा के बोल रही है कि उसको फ्रीडम चाहिए। शी वॉन्ट्स फ्रीडम। स्टैंजा 4। The free bird thinks of another breeze, and the trade winds soft through the sighing trees, and the fat worms waiting on a downbright lawn, and he knows, and he names the sky his own। तो यहाँ पे जो शाइन ट्रेड है, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग विंड, ट्रेड विंड्स, द स्ट्रॉन्ग विंड्स का मतलब है। और थ्रू द शाइन ट्रीज, शाइन यानी ब्रीथी ट्रीज, ठीक है। तो जो आप पोएट कह रहे हैं कि द फैक्ट दैट ओनली, जो फ्रीडम है, द फ्री बर्ड थिंग्स ऑफ अनदर ब्रीज एंड द ट्रेड विंड सॉफ्ट थ्रू द शाइन,
जो पोएट है माया एंजेलो, वो कहती है सिर्फ फ्रीडम ही बाहर की खूबसूरत दुनिया को हम लोग देख सकते हैं, फ्रीडम से ही हम लोग बाहर की खूबसूरत दुनिया को देख सकते हैं। जो फ्री बर्ड है वो सोचती है कि एक कंफर्टेबल ब्रिज का, तो वहीं से धीरे धीरे हवा बह रही थी पेड़ के द्वारा, एंड उसके पास खाने के लिए भी फैट वर्म्स थे जो वेट कर रहे थे फॉर ब्यूटीफुल लॉन में, गार्डन में वेट कर रहे थे उसका कि वो वेयर जहाँ पे वो खुद से उड़ सकती है और उसको खा सकती है, वो खुद से जाके पिक करके खा सकती है। और वो चाहती है वो अपना, एंड ही नेम्स द स्काई हिज ओन, वो चाहती है, फ्री बर्ड एक चाहती है कि वो अपना जो स्काई है वो खुद से उड़े, मस्त हवा में उड़े पिंजरा में, क्योंकि अभी वो कैद है। तो वो अब पूरे अपना बादल को, पूरा आसमान को खुद का नाम देना चाहती है, खुद से उड़ना चाहती है। बट जो फ्रीडम है वो, जो लैक है फ्रीडम का, वो उसको अलाउ नहीं कर रहा उड़ने के लिए, वो उसको मिल नहीं रहा है। A five, let's start. But a caged bird stands on the grave of dreams, and his shadow shouts on nightmare scream, and his wings are clipped, his feet are tied, so he opens his throat to sing. But जो पिंजरे में जो कैद है, जो पक्षी, अभी हमने बात किया, इफ जो हमारी केज बर्ड्स है, जस्ट वेट अ सेकेंड, जो फ्री बर्ड है वो क्या सोचती है। अब आते हैं हम लोग केज बर्ड्स के बारे में बात करते हैं। पर जो केज बर्ड है हमारी, स्टैंड्स ऑन द ग्रेव ऑफ ड्रीम्स, उसके ड्रीम्स सारे बरी हो चुके हैं। His shadow shouts on the nightmare scheme. His wings are clipped and his feet are tied. So he opens his throat to sing. तो यहाँ पे वही पोएट बोल रही है कि ये अपने ड्रीम्स पे कभी भी एक्ट नहीं कर सकती है। जो इसकी ड्रीम्स है, विदाउट एनी फ्रूटिशन इनटू रियलिटी, इसको रियलिटी में नहीं बदल सकती है। वो खुद से नहीं उड़ सकती है, वो अपना नाम नहीं कर सकती है, फ्री बर्ड तो कर सकती है पर केज बर्ड्स नहीं कर सकती। वो खुद के ही ड्रीम्स बरी हो जाते हैं, उसके सारे ड्रीम्स मर जाते हैं धीरे धीरे उस पिंजरे में रहते रहते। जैसे कि एक व्यक्ति जो नाइट में जब दिखता है तो वो स्क्रीम करता है, वैसे ही केज बर्ड भी स्क्रीम कर जाती है उस शैडो को देख के, उस ड्रीम को देख के, जब वो बरी होता है तो। सो गाइस, आई होप यू ऑल लाइक द वीडियो, प्लीज सब्सक्राइब टू माय चैनल एंड शेयर विद योर फ्रेंड्स।